बाइक मैकेनिक राइडर चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज भी मैं आपके लिए बड़ी बात, ज़्यादा बड़े काम के लिए ये बात बताने आ रहा हूँ। भले से आप छोटी बात सोचो, लेकिन बड़ी बात है और बड़े काम की बात है। जो लोग बाइक चलाते हैं, दूसरा कोई भी व्हीकल चलाते हैं, इनके लिए बड़ी काम की ये बात है। जैसे कि हमारे बाइक में, मैं ज़्यादातर बाइक मैकेनिक राइडर यानी अपना चैनल है वो बाइक के रिलेशन है, इसके लिए, क्योंकि मेरा कैटेगरी ये है ना, ये चैनल के लिए, तो ये कैटेगरी के हिसाब से मैं बात करना चाहता हूँ। अलग ना, मेरा अलग अलग चैनल है, वो भी आप देख सकते हैं। जैसे टेक्सटाइल एजुकेशन है ना, दयानंद लोंढे म्यूजिक चैनल है, या पीस वर्ड चैनल है ना, ये अलग अलग प्रकार के चैनल्स है। मैक्सवेल एकेडमी, ये भी अपना एजुकेशन चैनल है, ये भी आप देख सकते हैं। लेकिन मेरा कैटेगरी अभी ये चैनल पे चल रहा है वो अपना व्हीकल रिलेशन से है ना, तो इसके बारे में। तो कोई भी व्हीकल होता है, इसमें ज्यादा करके क्या होता है, हम लोग क्या करते हैं, ज्यादा करके एयर फिल्टर का इस्तेमाल करते। कंपनी ने खुद हम लोगों को लगा के दिया एयर फिल्टर। तो एयर फिल्टर का पहले हम लोग डेफिनेशन है, उसका मतलब मीनिंग क्या है वो आप लोगों को थोड़ा बताना था। सभी लोगों को पता है, लेकिन जिनको पता नहीं, जो बिगिनर लोग हैं उनको पता नहीं रहता। इनके लिए मैं छोटी बात लेकिन बड़े काम की बात, ये मैं हमेशा बात करते रहता, लेके आता है। बहुत से जन को पता नहीं रहता, क्योंकि बहुत जन कमेंट करते हैं। इसके लिए मैं वीडियो कमेंट करने के बाद जो विषय मुझे दिमाग में आता है, तो उसके बारे में मैं बात करता हूँ, डायरेक्टली बात करता हूँ। मैं कभी लिख के भी क्या सोच के बात नहीं, क्योंकि इतने साल का एक्सपीरियंस होने की वजह से मैं आप लोगों के साथ सीधे डायरेक्टली बात करता हूँ। डायरेक्टली मैं वीडियो बनाते रहते हैं और अपलोड करते रहते हैं, ज्यादा करके डायरेक्टली बात करता हूँ। तो एयर फिल्टर है, तो एयर फिल्टर के बारे में हम लोग बात करते हैं। एक्चुअली एयर फिल्टर कितने सालों के बाद या कितने दिनों के बाद चेंज करना चाहिए, यानी बदली करना चाहिए, तो ये हम लोगों के सामने सवाल है। तो मेरा एक्चुअली जो बात करने का जो अभी का जो मकसद है, जो एयर फिल्टर होता है कितने दिनों के बाद या कितने सालों के बाद, कभी या कितने दिन के बाद, सालों के बाद, किलोमीटर के बाद चेंज करना चाहिए, बदल करना चाहिए, वो मेरा मेन मकसद है आप लोगों को बताने के लिए। तो सबसे पहले शॉर्टकट में मैं पहला एयर फिल्टर के बारे में जानकारी देना चाहता हूँ। जो भी बाइक में हमारा जो एयर फिल्टर होता है, ये एक्चुअली क्या होता है, जो एयर के अंदर की जो एयर यानी हवा होती है, जो उसके अंदर का जो ऑक्सीजन रहता है, वो हम लोगों को प्योर चाहिए। क्योंकि ऑक्सीजन क्या रहता है, बर्न करने के लिए मदद करता है, हेल्प करता है ना। हाइड्रोजन रहता है खुद जलता है, लेकिन ऑक्सीजन रहता है वो क्या मदद करता है, हेल्प करता है जलने के लिए। तो जब जलेगा तभी क्या होएगा, जो पिस्टन के अंदर जो फायर हो जाएगा, तभी हम लोगों का गैस प्रोड्यूस हो जाएगा, जो पेट्रोल के हिसाब से है ना। पेट्रोल और एयर लेकिन कैसा चाहिए, ऑक्सीजन प्योर वाला एयर चाहिए, इम्प्योर नहीं चाहिए, प्योर वाला एयर चाहिए, है ना। तो उनका जो रेशियो, जो आरपीएम का मैंने एक वीडियो बनाया, वो भी आप देख सकते हैं। उनका अगर रेशियो अगर सही मात्रा में होता है, तो सही मात्रा में हम लोगों को यूटिलाइज द मैक्सिमम क्वालिटी है ना, वो हम लोग अचीव कर सकते हैं, हम लोगों को मिलता है ज्यादा करके, है ना। अच्छा फ्यूल मिलेगा तो अच्छा हमारा बाइक होगा, हमारा माइलेज अच्छा रहेगा, है ना। माइलेज कम रहेगा, माइलेज अच्छा रहेगा, यही सबसे बात है। तो एयर फिल्टर अच्छा रहेगा तो माइलेज भी हम लोगों को मिला। तो एयर फिल्टर एक्चुअली क्या काम करता है, तो जो एयर आता है वो पहले एयर फिल्टर से फिल्टर होने के बाद कार्बोरेटर में चला जाता है, या फ्यूल इंजेक्टर। फिल्टर होने के बाद, फिल्टर का मतलब क्या होता है, ज्यादा करके जो भी एयर के अंदर जो छोटे छोटे पार्टिकल जो जिसकी जरूरत नहीं है ना, वो फिल्टरिंग होता है, वो अलग जाते हैं। जो प्योर एयर है वो एयर वो कार्बोरेटर या कार्बोरेटर में चली जाते हैं ना, ये हिसाब से। यानी जब प्योर अगर हम लोगों को एयर मिलती है, तो उससे जो फ्यूल बनेगा वो मैक्सिमम हमारा आरपीएम मिलेगा ना, जो रिवॉल्यूशन पर मिनट हम लोग आरपीएम बोलते हैं, यानी माइलेज हम लोगों का अच्छा मिलेगा ज्यादा करके। अगर इम्प्योर टाइप का अगर हम लोग एयर रहेगा तो माइलेज ठीक से मिलेगा नहीं, क्योंकि कार्बोरेटर ठीक से काम करेगा नहीं, बीच बीच में डिस्टर्बेंस आ जाएगा, है ना। तो ये बात है। तो एयर फिल्टर का एक्चुअली फंक्शन यानी काम क्या है, तो एयर को फिल्टर करके कार्बोरेटर की तरफ भेजो, ये उसका मेन काम है। अगर एयर फिल्टर अगर ठीक से नहीं होगा, कभी कभी हम लोग, मैं तो संडे को बाइक की सर्विस अपनी करते रहता है, एयर फिल्टर भी सफा करते था, लेकिन वो कितना दिनों के बाद या कितना महीने के बाद या कितना किलोमीटर बाइक चलने के बाद चेंज करना चाहिए, इसके बारे में मैं अभी बात कर रहा हूँ। तो ध्यान से सुनो ज्यादा करके। तो एयर फिल्टर अगर ऑब्जर्वेशन करके हम लोग को पता रहता है, कितना भी किलोमीटर छोड़ दो, दिन छोड़ दो, साल छोड़ दो, ऑब्जर्वेशन करो कि बाबा हमारा जो एयर फिल्टर है वो सफा दिख रहा है या नहीं दिख रहा है, उसको सफा भी करना है। सफा करने का मैंने वीडियो बनाया, एयर फिल्टर किस प्रकार से सफा करते हैं, उसका वीडियो वो भी आप देख सकते हैं। अगर अच्छा दिखता है तो सफा करो, उसको अच्छा सफा करो और यूज करो ज्यादा करके। काय के लिए पैसा खर्चा करना है ज्यादा करे, तो अच्छा एयर फिल्टर हो जाएगा और अपना माइलेज अच्छा तरीके से मिलेगा। लेकिन अगर बाई चांस एयर फिल्टर बहुत ज्यादा गंदा हो रहा है ना, बहुत गंदा हो गया, कीचड़ बीचड़ लगा, धूल लगे ज्यादा करके, यानी सफा करने के हिसाब से नहीं है, ऐसा अगर जब होता है
तो आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। यानी रिप्लेस का मतलब वो जुना एयर फिल्टर की जगह पर नया एयर फिल्टर आप लोगों को बिठाना पड़ेगा, ये बात है। यानी ज़्यादा कर अंदाजा बोलो तो जैसे 15,000 किलोमीटर बाई चांस अगर आपकी बाइक की होती है, यानी रनिंग होती है 15,000 या 16,000 है ना, यानी 15,000 के आगे 15,000 के अंदर एयर फिल्टर चेंज करने यानी रिप्लेस करने की जरूरत नहीं होती है। लेकिन जरूरत किसको होगी, वो ऐसे इलाके में गाड़ी चलाता है जहाँ पे धुआं वगैरह ज़्यादा होता है, धूल ज़्यादा होती है, ज़्यादा मिट्टी बिट्टी उड़ जाते हैं, कीचड़ बिचड़ होता है। तो ऐसे इलाके में अगर वो रहने वाला है या उसकी गाड़ी वहाँ पे गुजरते जाती है आती है ना, यानी सिचुएशन, तो उसके जगह पे क्या होगा, जो हवा वहाँ की होती है ज़्यादा एयर होते हैं ना ऐसे इलाके ऐसे सिचुएशन के एयर, तो इसमें ज़्यादा का इम्प्योरिटी ज़्यादा होती है ज़्यादा करके, तो एयर फिल्टर ठीक से क्या काम नहीं करेगा, इसके बारे में काम करेगा नहीं। तो हमें क्या करना पड़ेगा, तो इस जगह का जो एयर फिल्टर होता है वो ज़्यादा करके 10 या 12 किलोमीटर बाइक चलने के बाद ही हम लोगों को रिप्लेस करना है। जो अच्छा इलाका है उसमें 15,000 के आगे 15,000 किलोमीटर के आगे 20,000 किलोमीटर तक भी आप लोग एयर फिल्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन ऑब्जर्वेशन करने के बाद आप लोगों को देखना पड़ेगा कि आपका एयर फिल्टर सही मात्रा में अच्छा दिखता है या कैसा दिखता है। उसके ऊपर अगर धूल बैठी है, मिट्टी बैठी है, खराब दिखता है, सफा करने के बराबर नहीं है, तो ये आप लोगों को रिप्लेस करना है। अगर मैं कहता हूँ या दूसरा कोई कहता है कि इतना इतना किलोमीटर, वैसा मैं खुद का दिमाग लगा दो। अगर एयर फिल्टर अच्छा दिखाई दे रहा है उसको सफा करो थोड़ा बहुत, और अच्छा दिखता है तो वही एयर फिल्टर उसमें बिठा दो। नया परचेस करके पैसा बर्बाद करने की कोशिश ना करें। दोस्तों यहाँ पर मैं रुक जाता हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ मित्रों के साथ शेयर करें। और एक बात, आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया रहेगा तो प्लीज सब्सक्राइब करें, बाजू में बेल आइकन रहेगा उसे प्रेस करना ना भूले, ऑल को प्रेस करो। आपने मेरा वीडियो देखा, थैंक यू।